आप अपना नाम बताएंगे, आप कहाँ से आए हैं और आप कैंप में से क्या लेके जाना चाह रहे हैं? मैं के नारायण रोहतक से आया हूँ, स्वस्थ जीवन के लिए आया हूँ। मैं बीना नारायण हरियाणा रोहतक से आई हूँ और अपने स्वास्थ्य के लिए ठीक करने के लिए आई हूँ और चाहती हूँ कि सब तरह की जो भी प्रॉब्लम्स हैं यहीं छोड़ के जाऊँ। मैं विद्या जुनेजा यहाँ पे अपने जीवन की स्वास्थ्य के लिए आई हूँ। मैं श्यामलाल सिंगला फ्रॉम पंजाब से आया हूँ और मैं 5-6 साल पहले लाइफस्टाइल से जुड़ा। और जितने भी हम ये बैठे हैं सभी बोलते हैं भी मैं अपने शरीर को ठीक करने के लिए आया हूँ, मैं ये करने के लिए हूँ। मैं बहुत बातों से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि इसलिए सहमत नहीं हूँ क्योंकि जो प्रैक्टिकल लाइफ है, मैं मेरे सेहत के लिए बिल्कुल नहीं आया। मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है और मैं 4-5 साल से जब से जुड़ा हूँ और इसका प्रचार मैं लोगों में करता हूँ। अपने लिए सभी करते हैं, दूसरे के लिए करता है, वो सबसे बड़ी बात है। सबसे पहले जो मेंटल टेंशन है वो निकालनी होगी और उसके बाद इसका लाभ ज़्यादा होगा। धन्यवाद। मैं बीना अग्रवाल पीतमपुरा दिल्ली से आई हूँ और अप्रैल के महीने में मोहन गुप्ता जी का कार्यक्रम 10 दिन का हमने अटेंड किया था, इसमें हिस्सा लिया था और तभी से इस जीवन शैली को अपना रहे हैं हम लोग और इससे लाभ भी बहुत हुआ है और दूसरे कई लोगों को इस दिशा में मोड़ा है, लाने का प्रयास भी किया है और आगे भी निरंतर करते रहेंगे। मेरा नाम मनोहर लाल कथुरिया जी है। मैं हांसी से हरियाणा से आया हूँ। मैं लगभग 7-8 महीने से इस जीवन शैली से जुड़ा हूँ और मेरा मकसद ये 4 दिवसीय प्रोग्राम अटेंड करने का ये है कि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा जीवन शैली, प्राकृतिक जीवन शैली के बारे में जानकारी प्राप्त करूं और प्राप्त करने के बाद मैं समाज की सेवा करूं। मेरा असली मकसद ये है। मैं रेणुका फ्रॉम गुड़गांव। मैं हमेशा के लिए रोगों से मुक्ति पाने के लिए आई हूँ। मैं कांता खुराना 42 साल से इस संस्था से जुड़ी हुई हूँ और आचार्य जी के साथ इसी साल ज़्यादा जुड़ी और 42 साल पहले भी जुड़ी थी। तब ये बहुत छोटे थे, हम बड़े थे। अब ये हमसे बहुत ऊंचे हो गए हैं और हम इनके साथ साथ पीछे संगत में चल रहे हैं और समाज सेवा में लगे हैं। मैं सुमन राज। बोलने में कोई दिक्कत नहीं थी, मैंने समझा ये सेशन सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है। मैं भी नेचर की ओर से 42 साल पहले वाकिफ़ हुआ था और तब से लेकर आज तक जुड़ा हूँ और जुड़ता ही रहूँगा। और इनसे जैसे मेरी धर्मपत्नी ने बताया, तकरीबन 8-9 महीने पहले मिले थे और फिर इसी संस्था से जुड़ गए क्योंकि ये समाज सेवा कर रहे हैं, हम भी कुछ करना चाहते हैं। धन्यवाद। ईश्वर बंसल। मैं 11 साल से जुड़ा हूँ गुप्ता जी के साथ। जब से मैं प्राकृतिक चिकित्सा कर रहा हूँ, मैं जहाँ भी प्रोग्राम होता हूँ वहीं जाने की सोचता हूँ, वहीं से कुछ ना कुछ मेरे को मिलता है और इसमें जितना भी साथ रहते हैं उसमें सोचते हैं जितना भी मिले उतना ही कम है, इसकी कोई एंड नहीं है। मैं करनाल हरियाणा से आया हूँ और ईश्वर जी ने मेरे को बुलाया है और स्वास्थ्य के बारे में यहाँ बहुत जानकारी मिलती है। पहले भी मिले हूँ गुप्ता जी से मैं, और ये लोगों को बहुत कुछ अच्छा बताते हैं, बहुत जानकारी देते हैं स्वास्थ्य के बारे में जो डॉक्टर नहीं दे सकते। पीडी पुंजानी 15 साल से लाभान्वित हूँ और इस संस्था के साथ जुड़ा हुआ हूँ और सेवा कर रहा हूँ। जितने भी सज्जनों ने इधर इंट्रोडक्शन दी है, सिर्फ 2-3 के अलावा बाकी किसी ने ये बात नहीं बोली कि यहाँ पर आप लाभान्वित होइए, ठीक होइए, स्वस्थ होइए और उसके बाद फिर इसको एक आंदोलन का रूप देना है। हमें इस संस्था को, इस पद्धति को आंदोलन का रूप देना है और अपना जीवन समर्पित करना है ताकि इसको हर घर तक पहुँचाया जाए, हर समाज के हर बंदे तक पहुँचाया जाए कि बिना दवाइयों के और स्वस्थ जीवन जिया जाए। मैं यही आपसे निवेदन करता हूँ कि यहाँ से आप स्वस्थ होकर जाएं, ठीक होकर जाएं, सीख कर जाएं और आगे फैलाएं इसको आंदोलन का रूप दीजिए। धन्यवाद। पहले मेरा नाम विष्णु साय है। मैं प्रजाई बाग से आया हूँ
और भैया मैं पहले इतना बीमार था, डॉक्टरों को मेरे को जवाब दे दिया था, और मैं 15-16-17 साल पहले था ये। फिर मैं शरण में आ गया इनमें, नेचर की में। तो मैं अब ये कहता हूँ कि जितने भी हमारे पेशेंट हैं या एलोपैथी दवाइयाँ खाते हैं, उसके बजाय अगर हम नेचर में चलेंगे तो इतना आनंद आएगा बहुत। और मैं तो ये कहता हूँ हर महीने ये हमारा कैंप लगना चाहिए। मैं तो बहुत दफ़ा कहते अब मुश्किल से अब इन्होंने चालू किया 3 दिन का कैंप। तो हम कोशिश ये करते हैं जितने हमारे प्रेमी भाई हैं जो एलोपैथी की दवाइयाँ खाएं, वो ना खा के इससे चलोगे तो तुम्हें किसी चीज़ की परेशानी नहीं आएगी। हम तो इसलिए कहते हैं हर एक अपने इलाके के अंदर हर चीज़ के लिए हम तैयार रहें, कोई चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, हर चीज़ के लिए उसके हम तैयार रहते रहें। हम तो यही कहते हैं भैया, हम तो इसलिए आते हैं। और जीवन का इतना आनंद है इसके अंदर, कोई दवाई नहीं आती। हमारे बच्चे भी दवाई नहीं खाते, पहले बहुत मुश्किल से वो छोड़ दे, पर खाना पीना जैसे ये कहे वो करो, आनंद। धन्यवाद। मैं देवेंद्र कुमार पीतमपुरा दिल्ली से हूँ। सुमन राज जी हमारे मित्र हैं। मार्च में इन्होंने आचार्य मोहन गुप्ता जी के विषय में बताया, और मोहन गुप्ता जी का हमने एक कार्यक्रम रखा पीतमपुरे में। 31 मार्च से मैंने मोहन गुप्ता जी द्वारा बताए हुए रास्ते पर हम चले, और इसका बहुत फ़ायदा हुआ। मैं 1980 से ब्लड प्रेशर की गोली लेता रहा हूँ। बीच में इस गोली को बंद करने की बहुत कोशिश की, परंतु हमेशा असफल रहा। 31 मार्च को जो मोहन गुप्ता जी द्वारा बताए गए रास्ते पर चले, तो 20 अप्रैल को मेरी बीपी गोली छूट गई 20 दिन में। सभी को अभिवादन। मैं बचपन से 20 रोगों से पीड़ित था, और साल में कम से कम नहीं 2-4 महीने, मतलब 6-6 महीने में कम से कम नहीं 2 महीने मैं बेड पे रहता था। ये सिलसिला करीब करीब हमने 16-18 साल की उम्र तक भुगता। चांस की बात कि कुछ एक गांधी जी की पुस्तक मुझे मिल गई जिसमें नेचर क्योर के विषय में लिखा था। उसको पढ़ के मैंने एक्सपीरियंस शुरू किए और उससे काफ़ी सफलता मिली। धन्यवाद। तो अभी आपने बहुत कुछ बोला, आप क्या क्या लेके जाना चाहते हैं आपने वो भी बोला। तो आपको सुनते सुनते हमें ऐसा लगा कि बहुत बड़ी जिम्मेवारी है हमारी, बहुत बड़ी जिम्मेवारी आपने डाली है नेचुरल लाइफस्टाइल की टीम के ऊपर, और ये टीम उस जिम्मेवारी को पूरा प्रयास करने की कोशिश ही नहीं करेगी। हम नतमस्तक हैं आपके भरोसे के ऊपर। हम सौभाग्यशाली हैं कि यह कैंप का समय, यह 3-3.5 दिन का समय जो है, ये हम अपने ऊपर लगाएंगे। जरा सोचिए, आज तक आपके पास जो भी है, आगे से पीछे तक सोचिए, आज तक जीवन में आपको जो भी कुछ मिला है वो आपको किसने दिया है? किसके द्वारा मिला है आपको? वो आपको इस शरीर के द्वारा मिला है। आपके पास जो भी है वो इस शरीर के द्वारा मिला हुआ है, और इस शरीर के लिए हम कितना समय और कितना धन खर्च करते हैं, जरा सोचिए। और इस प्रोग्राम के लिए आप परम सौभाग्यशाली हैं कि आपने यह समय और धन अपने आप को दान दिया है। कई वर्षों के बाद माने हैं, ऐसा बोला। तो कई वर्षों के बाद मानने का कारण ये है, ऐसा कोई भी काम जिसमें पैसा लेने के लिए हम मजबूर हो जाएं,
उससे हम डरते हैं, उससे हम बचना चाहते हैं। हम बचते रहे, लेकिन अब पता नहीं कैसे गुरु कृपा से कुछ मन में आया भी, चलो एक ये भी प्रयास करके देखते हैं, तो है, हाँ जैसे भी समझो। तो बाकी यहाँ पर एक विशेष ध्यान देने वाली बात है कि लगभग आधे लोग इसमें ऐसे हैं। इसमें कितने ऐसे लोग हैं जो आज पहली बार इस प्रोग्राम के बारे में ठीक से समझेंगे, इससे पहले कभी इस प्रोग्राम के बारे में ज़्यादा नहीं सुना? हाथ खड़ा करो, गिनिए जरा पूजा जी हाथों को, हाथ खड़े रखें। केवल मतलब टोटल संख्या होगी मेरे ख्याल है हमने 55 की स्ट्रेंथ होगी यहाँ पर, 55 की, उसमें से केवल 13 लोग ऐसे हैं जो कि पहले कुछ विशेष नहीं जानते, बाकी सब जानते हैं। तो फिर क्या करने आए हैं वो सब लोग जो पहले से ही जानते हैं? वो क्या करने आए हैं? बहुत सोचने वाली बात है। इस प्रोग्राम, आज की इस सभा के अंदर, हमारे इस कैंप के अंदर ऐसे ऐसे लोग मौजूद हैं जो फैकल्टी जिनके साथ लिखा है कार्ड के ऊपर, वो तो चलो मान लिया, वो तो हमारे टीम मेंबर हो गए, बाकी सारी हैं। जैसे ये डॉक्टर मनोहर लाल कथूरिया जी हैं हांसी से, वहाँ पर 2 दिवसीय कैंप ऑर्गेनाइज कर चुके हैं। पंकज ठुकराल जी हैं, ये बहुत सारे कैंप ऑर्गेनाइज करा चुके हैं। तो बैठिए। आर.डी. वर्मा जी काफ़ी प्रोग्रामों में हमारे आ चुके हैं, मैं देख चुका हूँ। विकास अल मल्होत्रा जी हमारे साथ हैं। श्यामलाल सिंगला जी सुनाम से हैं, पंजाब से, ये भी प्रोग्राम कई बार पंजाब में ऑर्गेनाइज करा चुके हैं। तो ये सब अजमेर से हैं हमारे प्रेम प्रकाश जी। तो ये सब लोग फिर भी आ रहे हैं, फिर भी कुछ सोचते हैं, हम कुछ लेके जाना चाहते हैं, हम कुछ और स्वस्थ होने के लिए आ रहे हैं। तो ये क्या है? आपने यहाँ से कुछ नया मिल जाएगा ऐसे इस विचार के साथ प्रोग्राम में नहीं रहना है। कोई जानकारी बढ़ जाएगी इस विश्वास के साथ प्रोग्राम, इस विचार के साथ प्रोग्राम में नहीं रहना है। कोई बीमारी दूर हो जाएगी इस विचार के साथ प्रोग्राम में नहीं रहना है। आप चेक कैसे करेंगे कि मेरे को प्रोग्राम से लाभ कैसे हुआ? आप इसको चेक कैसे करेंगे कि जैसे आपकी सोच बदलेगी। आप ये देखते रहना कि जब आप एंटर हुए, आज शुरू हुआ है, आपकी क्या सोच है, आपके थॉट कैसे हैं, आप कैसा सोचते हैं, और जब आप इसके समापन पे जाएंगे तब क्या है। फिर घर जाके आप अपने पूरे एक्शंस को देखना, अपने जीवन को देखना। तो अगर आपको बहुत बड़ी जानकारी मिल जाए उसका कोई फ़ायदा नहीं, जानकारी से कुछ नहीं होने वाला। तो आपकी जैसे सोच बदलती चली जाएगी, अंदर से सोच बदलती चली जाएगी, आपके अंदर से वो परिवर्तन आता चला जाएगा कि जो पदार्थ आपका पहले खाने को दिल करता है और उनके बिना आप रह नहीं सकते, तो आप देख पाएंगे कि वो पदार्थ अब मेरा खाने को मन नहीं करता है। अगर करता है तो उतना नहीं करता है। जो पदार्थ पहले आप खाना पसंद नहीं करते थे, आप देख पाएंगे कि अब मेरे को वो खाने पसंद लग रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। जहाँ मैं खा पा रहा हूँ, जो खाता ही नहीं था उसको मैं अब खा पा रहा हूँ। अगर इतना काम हो जाए बस, और आपको ये दिख जाए, और ड्यूरिंग द कैंप और घर में जाने के बाद भी आपको ये साथ साथ सुबह से शाम तक भी आपको ये दिखता रहे कि मेरे सोच में परिवर्तन हो रहा है, मेरी सोच में परिवर्तन हो रहा है, तो समझ लेना कि यू आर द विनर। आपको कैंप का पूरा लाभ मिल रहा है। जैसे हम दवाई खाते हैं, कैसे पता चलता है कि दवाई काम कर रही है या नहीं कर रही है? हम देखते हैं दर्द नहीं है, अब ये है वो है, जैसे भी है वो, जैसे भी है वैसे हम पता करते हैं कि हम जो औषधि ले रहे हैं वो काम कर रही है या नहीं कर रही। आपको कैंप काम कर रहा है या नहीं कर रहा? आपको ये कोर्स काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये कैसे पता चलेगा? अगर आपके दिन प्रतिदिन समय समय पे, ये 2-2 घंटे पे, सुबह से शाम तक, आज से कल तक, कल से परसों तक, परसों से नरसों तक, अगर आपको
पल पल आपके विचारों में परिवर्तन आ रहा है और आपको दिख रहा है। आप भले वो चीज़ को पहले से भी जानते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको कोई नई जानकारी नहीं मिल रही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका रोग ठीक नहीं हो रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप ये देख पा रहे हैं अंदर से कि आप के विचारों में परिवर्तन आ रहा है, आपकी सोच पहले से बदल चुकी है, तो समझ लो कोर्स इज वर्किंग। आपको ये काम, ये लाइफस्टाइल ये पूरा काम कर रहा है। जिस काम के लिए आए थे वो काम आपका बनना शुरू हो गया है। ये आपको पहचान है, ये आप अपने आप को सर्टिफिकेट दे सकते हैं। तो सवाल पैदा होता है भी जो अधिक संख्या पुराने लोगों की है वो क्या करने आए हैं? वो भी अपने आप को और ऊपर उठाने के लिए आए। अभी हमारे एक साथी ने बोला कि मैं समझा था कि जो इंट्रोडक्शन है वो स्टूडेंट्स के लिए है। हम भी स्टूडेंट हैं, मैं भी स्टूडेंट हूँ, हम सब यहाँ स्टूडेंट हैं और हम सब यहाँ से कुछ और ऊपर उठने के लिए आए हैं। और हम भी ऐसा मानते हैं कि जब हम इस प्रोग्राम को समापन करेंगे, हम भी जहाँ आज हैं इससे कुछ और ऊपर होंगे। कैंप के दौरान में अगर आपको कोई बात समझ में नहीं लग रही है, अगर आप भूखे रह रहे हैं, अगर आपको लगता है जहाँ खाने को पूरा नहीं मिल रहा है, अगर आप परेशान हो रहे हैं, तो आप अपने ग्रुप लीडर को बताएंगे। किसी भी किस्म की कोई परेशानी आपको होती है तो आप अपने ग्रुप लीडर को बताएंगे और आपके ग्रुप लीडर आपका पूरा ध्यान रखेंगे और आप अपने अपने ग्रुप का पूरा ध्यान रखेंगे कि मेरे ग्रुप के सभी मेंबरों को प्रोग्राम समझ में लग रहा है या नहीं लग रहा है। मेरे ग्रुप के सभी मेंबर डिसिप्लिन को फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। मेरे ग्रुप के सभी मेंबर जो खाने पीने के लिए जो चीज़ें मिल रही हैं उनको खा रहे हैं, नहीं खा रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, नहीं पसंद कर रहे हैं, दुखी होके खा रहे हैं या खुशी होके खा रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें आप एक दूसरे की नोट करेंगे और नोट करके क्या करेंगे, उसको पॉजिटिव डायरेक्शन में मोटिवेट करेंगे। ग्रुप लीडर का मतलब सारी जिम्मेवारी ग्रुप लीडर की नहीं है, ग्रुप लीडर की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने पूरे ग्रुप के साथ है। अब इस प्रोग्राम में हम अनेक नहीं हैं, हम एक हो गए हैं। पूरा सभी लोग अगर जीतेंगे तो हम जीतेंगे। अगर ये कैंप समझ में उसको लगेगा तो मुझे लगेगा, ऐसे माने। अगर उसको नहीं लगेगा तो मुझे भी नहीं लगेगा। नेचुरल लाइफस्टाइल द्वारा 4 डेज प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट कोर्स बी योर ओन डॉक्टर का आयोजन किया जाता है, जिसमें आप इस जीवन शैली को अपनाकर अपने अधिकतर रोगों से मुक्त हो सकते हैं और इसका आश्चर्यचकित लाभ केवल 4 दिनों में ही अनुभव कर सकते हैं। इसलिए अपने लिए निकालिए जीवन के केवल 4 दिन। कोर्स की विशेषताएं: आचार्य श्री मोहन गुप्ता जी और नेचुरल लाइफस्टाइल की टीम के साथ रहने का मौका। ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में प्राकृतिक रूप से तैयार किए गए भोजन का रसास्वादन। टोना, पट्टी, स्पाइनल टब बाथ, सन बाथ, प्राणायाम इत्यादि का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। रिलेशनशिप काउंसलिंग द्वारा तनाव मुक्त एवं प्रसन्न चित्त जीवन। रजिस्ट्रेशन हेतु संपर्क करें। अधिक जानकारी के लिए हमारी पुस्तकों इत्यादि का अध्ययन करें एवं परामर्श हेतु प्रत्येक रविवार प्रातः 7 बजे से 10 बजे तक हमारी निशुल्क कक्षा में भाग लें। निशुल्क शिविरों के आयोजन करवाने हेतु एवं अन्य सामग्री, पेट की पट्टी, DVD, MP3, एनीमा, स्पाइनल बाथ टब इत्यादि के लिए संपर्क करें। हमारा पता है नेचुरल लाइफस्टाइल, H32/22, सेक्टर 3, रोहिणी, नियर विश्राम चौक, दिल्ली 110085। हमारे फ़ोन नंबर हैं 01127510771, 099537222272।